हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी को स्केट टुडे की इस बिल्कुल से फ्रेश वीडियो में, जहाँ पर कि आप देखने वाले हैं कि इनलाइन स्केटिंग में आपका जो ब्रेक पैड होता है इसको कैसे रिमूव कर सकते हैं, इसको कैसे ऐड कर सकते हैं, ताकि आप जो है ना नए नए जब स्केटिंग सीख रहे होते हैं तब आपको ब्रेक लगाना पड़ता है, खुद से आप ब्रेक ब्रेक लगा नहीं सकते। तो इसलिए कंपनी की तरफ से एक ब्रेक पैड आता है जिसको कि आपको एक पैर में लगाना पड़ता है। राइट और लेग आपके राइट लेफ्ट आपका वो आप खुद से ही डिसाइड करके लगा सकते हैं। तो इसको कैसे आपको कंपनी इसको आपको फिट करके नहीं देता है, इसको आपको अलग से फिट करना पड़ता है। तो इसको कैसे लगाते हैं इसके पहिए में और कैसे इसको रिमूव करते हैं, तो यही सब देखेंगे हम इस वीडियो में। तो मेरा कि ये शूज़ है ऑक्सिलो का, डीकैथलॉन का ऑक्सिलो MF 900। तो ये मेरा शूज़ है। तो मैंने भी ये नया नया सीख रहा हूँ, अभी मैं भी अभी पूरी तरीके से नहीं सीख पाया हूँ। तो इस शू में मैंने ये राइट शू में ये जैसे कि देख सकते हैं, ये है ब्रेक पैड। इसको मैंने ऐड किया था। तो इसको मैं अभी रिमूव करने वाला हूँ, क्योंकि ये मेरा अच्छे से वो यूज़ नहीं कर पाता हूँ, क्योंकि मैं ब्रेक जो लगाना पड़ता है तो ये मैं थोड़ा बहुत सीख गया हूँ। तो अभी इसको मैं रिमूव करने वाला हूँ। तो इसको रिमूव करने के लिए देखिए, कंपनी ने मेरे को तो ये फिटिंग करके नहीं भेजा था, वो अलग से दिया था और मैंने इसको फिटिंग किया था। तो कैसे फिटिंग किया था वो तो अभी फिर से दिखा दूंगा, जैसे खोलूँगा वैसे ही आपको इंस्टॉल भी हो जाएगा। तो इसके लिए चाहिए आपको ये एलेंकीज वगैरह और नट्स वगैरह, और ये सब कंपनी से दिया था मेरे को। ये शूज़ के साथ ही मिले थे, फ्री में मिले थे। तो यहाँ पे देखिए दो नट 3 नट है इसमें। हाँ, ये एक्स्ट्रा है, इसको मैं रख लेता हूँ। ये एक्स्ट्रा दिया गया है ताकि आपका कोई भी नट अगर ख़राब हो जाए तो इसको लगा सकते हैं आप। और इसके साथ मुझको ये मिला था ये। और चलिए, ये 2 एलेंकीस दिए हैं। इसका नंबर तो मेरे को मालूम नहीं है, पर ये आपकी इस शूज़ के लिए बेहतर है। तो अभी देखिए इसको कैसे खोलता है। अभी देखिए ये 2 एलेंकीस दिए हैं। तो अभी आगे करके दिखा देता हूँ आपको कि यहाँ पर भी एक एलेंकी ऐसे डालना पड़ता है। तो इसको ऐसे यहाँ पे डालेंगे, ठीक है। और उल्टी साइड पे, दूसरे साइड पे भी ऐसे इसको फंसाएंगे। फंसा के इसको उल्टी डायरेक्शन में ऐसे घुमाना है। एंटी क्लॉकवाइज आपको ऐसे घुमाना है। एंटी क्लॉकवाइज ऐसे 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 करके आपको ये खोल देना है। देखा कितने आसानी से ये निकल रहा है। तो इसको आपको सब थोड़ा इसको खोलना है। जैसे कि ये देख सकते हैं, ये खोल चुका है और आपका ये पहिया निकल जाएगा। अभी याद रखना है कि आपने पहिया कैसे खोला था और कैसे लगाया था। देखिए इसमें मैंने इस पहिए में थोड़ा बहुत धूल अटक गया है, जैसे कि मिट्टी वगैरह लग गया है। तो इसको मैं अगर जैसे कि अभी खोल लिया है तो इसको क्लीन भी कर लेते हैं। मैं इसके लिए यूज़ करूँगा टूथब्रश, और इसको टूथब्रश से और कुछ नहीं करेंगे, जस्ट इसका मिट्टी वगैरह को क्लीन कर देंगे। हाँ, ये देखो हो गया। तो चलिए अभी इसको रिमूव करते हैं। तो ये मैंने पहिया खोल लिया। तो पहिए को अभी यहाँ पे रखते हैं। उसके बाद इसको दूसरा और एक नट है इसमें, इसको भी ऐसे खोल देते हैं। ये भी ऐसे आराम से ही खुल जाता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये एक साइड का खुल चुका है। अभी दूसरे साइड से भी सेम होगा। इसको को भी हम ऐसे खोल देंगे। खोल दिया। हाँ, तो ये हो गया एकदम से हमारा ब्रेक पैड रिमूव। तो ये हमारा ब्रेक पैड है, कंपनी से मिला था। तो अब इसको हम थोड़ा क्लीन करके फिर से इंस्टॉल कर देंगे पहिए को। ये थोड़ा बहुत गंदा हो गया था, तो इसको ऐसे क्लीन करके फिर से इसका पहिए को
एक जगह पे ऐसे बिठा लेंगे। ठीक है, क्वालिटी है ना बॉस, बहुत स्ट्रॉन्ग है ये, बहुत स्ट्रॉन्ग। मैं इसको करीब 1 महीना हो गया इसको यूज़ कर रहा हूँ। हफ्ते भर ही 7-8 दिन चलाया है, पर जितना भी चलाया है ना बोल सकते हो कि बहुत ही ये हार्ड है मटेरियल और बहुत ही स्ट्रॉन्ग। तो हो गया अभी। जो पहले जो ये वाला था ना, तो ये साइड से जितना थिकनेस है इतने का नट भी उससे बड़ा लेना पड़ता था। तो इसके साथ का नट था ये, ताकि ये थोड़ा बड़ा हो जाएगा ये, तो इसलिए इसका ये था। और हालांकि मैं अभी इसको यूज़ नहीं करने वाला हूँ ब्रेक पैड को, तो अभी मेरा नट का साइज़ है ना वो थोड़ा छोटा हो जाएगा, क्योंकि ये वाला पहले वाला, तो इसको मैं ऐसे यहाँ से ऐसे लगाऊंगा। इसको ऐसे, हाँ ऐसे फिट हो जाएगा और यहाँ पे आप इसको आराम से लगा देंगे। ऐसे हम टाइट कर देंगे। ठीक है, ये लग चुका है हमारा। जैसे कि मैंने इसको रिमूव किया है बिल्कुल वैसे ही आपको इसको ऐड करना पड़ता है। इसको आपको पिछले पहिए को निकाल के, यहाँ पर देख सकते हैं आप 2 नट है, इसमें 3 नट लगेगा टोटल। यहाँ पे एक नट, यहाँ पे एक नट, और मिडिल में जो पहिए को लेके बीच में से निकलेगा वो एक नट। तो ये नट वगैरह कंपनी से दे दिया है आपको। सिर्फ ये पिछले वाला पहिया खोल के ये इसमें ऐसे लगा के यहाँ पे ये यहाँ पे एक नट और यहाँ पे एक नट, और बीच में जो ये वाला है इसमें पहिए का नट लगाना चाहिए। इसमें कोई वो एडजस्टेबल करने की कोई बात नहीं है, क्योंकि ये अगर नट लगा देंगे तो ये खुद से एडजस्ट हो जाता है, इसको कोई एडजस्ट करने की ज़रूरत नहीं। तो ये थी पूरा फंडा आपको एक्स्ट्रा ब्रेक पैड लगाने के लिए। और अगर आपको इसका ब्रेक जो पैड है, इसको पैड को चेंज करना पड़ेगा, ये घिस गया है तो इसको चेंज करना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर सेम एलेंकी से, क्योंकि आपका पूरा जो सेटअप है ना वो सेम एलेंकी से, देखिए यहाँ पर भी सेम, यहाँ पर भी सब सारे जगह पे सेम एलेंकी ही काम में आएगा। तो यहाँ पे ब्रेक पैड चेंज करने के लिए यहाँ पर ये दे दिए गए हैं, इसको कि आप ऐसे खोल सकते हैं। देखिए मैं आपको खोल के दिखा दे रहा हूँ। ये देखिए, इसको खोलने के लिए ऐसे दोनों साइड से एलेंकी को लगा के इसको ऐसे घुमाएंगे तो ये खुल जाएगा दोनों साइड से ही। ठीक है, ये देखिए ये खुल गया है, ये है ब्रेक पैड इसका। तो ये था सारा कुछ ब्रेक पैड ऐड इंस्टॉल और ब्रेक पैड इंस्टॉल करने का और रिमूव करने का तरीका। तो वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर देना, और अपने दोस्तों के साथ जो स्केटिंग सीखना चाहते हैं या सीख रहे हैं उनके साथ शेयर कर देना वीडियो। और हाँ, चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके देना। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।